हाउ टू फिक्स आईफोन सिलो साउंड प्रॉब्लम। आईफोन में जो आवाज़ है, वॉल्यूम है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा सिलो साउंड आता है जब भी आप लोग सॉन्ग सुनते हो, या फिर दोस्तों हो सकता है कहीं ना कहीं कॉल लगाते हो, कॉलिंग पे बात करते हो, या फिर किसी का कॉल आता है, जो आपका साउंड है दोस्तों यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सिलो है, हो जाता है ऑटोमेटिकली। अब बेसिक सी बात है, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स होने वाली है। इसे कैसे फिक्स आउट करना है, आज की इस वीडियो में हम आपको डिटेल्स में जानकारी देने वाला हूँ। हो सकता है दोस्तों यहाँ पे आपके पास में आईफोन 5 हो, आईफोन एस हो, 10 हो, 11 हो, 12 हो, 13, 14, कोई सा भी क्यों ना डिवाइस हो। एंड ऐसी स्थिति में इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करना है, कैसे दोस्तों यहाँ पे साउंड को मिक्स करना है, कैसे इसको इंक्रीज करना है वॉल्यूम को। एंड दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सो दैट आइए जानते हैं। सबसे पहले ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, सिंपली अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। आईफोन्स की जैसी सेटिंग ओपन करते हो, कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप फर्स्ट ऑफ ऑल आपको नीचे साइड में जाना है स्क्रॉल करते हुए, एंड आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी करके, इसके ऊपर क्लिक करना है। कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। फिर यहाँ से आने के बाद में आपको एक ऑप्शन मिलेगा टच करके, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में नीचे की साइड में स्क्रॉल करते हुए चले आना है। ये एक आपको ऑप्शंस मिलने वाला है जिसका नाम होने वाला है कॉल्स ऑडियो रूटिंग करके, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आने के बाद में आपको ऑटोमेटिकली सिलेक्ट करना है। यदि आपका ब्लूटूथ, हेडफोन या फिर स्पीकर्स वगैरह सिलेक्ट हो ना, तो इसको ऑटोमेटिक सिलेक्ट करना है। अब ऑटोमेटिक सिलेक्ट करने के बाद में थोड़ा वापस आना है। अब आपको यहाँ पे एक जनरल का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। आपको सॉफ्टवेयर अपडेट वाले ऑप्शंस पे टैप टू करना है। अब आपको चेकआउट करना है जो आपका मोबाइल फ़ोन है, आईफोन है, कहीं ना कहीं अपडेट तो नहीं मांग रहा है। यदि दोस्तों आपका आईफोन अपडेट मांग रहा हो और अभी तक आपने अपडेट नहीं किया हो, तो आपको आईफोन को अपडेट करना है एक न्यू लेटेस्ट वर्जन में। आईफोन सॉफ्टवेयर जैसे अपडेट करते हो, फिर उसके बाद में यहाँ से बैक आना है। बेसिक सी बात है, बैक आने के बाद में थोड़ा और आपको वापस चले आना है। आपको एक ऑप्शन से मिलेगा, इसके ऊपर जस्ट आपको नीचे की साइड में जाना है। आपको एक ऑप्शन मिलने वाला है ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने दो ऑप्शंस मिलेंगे यार, ऑल कंटेंट एंड सेटिंग्स रीसेट, एंड उसके बाद में आपको फर्स्ट नंबर पे रीसेट का एक आपको बटन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे बताया गया है रीसेट ऑल सेटिंग्स। अब जो आपके आईफोन में सेटिंग्स है गाइस, यहाँ पे उसको ऑल सेटिंग्स को रीसेट करना है। एंड रीसेट करने के बाद में अब आपका काम यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। अब बेसिक सी बात है, काफ़ी बार ऐसा होता है आपका मोबाइल फ़ोन है, नया आपने लिया हो सकता है आपके पास में पहले से ही मोबाइल फ़ोन हो, आपका मोबाइल फ़ोन है पानी में या फिर कहीं गिर पड़ा हो, जिसके चलते प्रॉब्लम आपको फेस करने को मिल रही है, या फिर ऑटोमेटिकली आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रही। तो ऐसी स्थिति में आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है और सर्च बार में जाना है। आपको यहाँ पे सर्च करना है, आपको ब्राउज़र में जाना है या फिर ऐप स्टोर ओपन करना है। आपको यहाँ पे सर्च करना है फिक्स स्पीकर माय साउंड। सर्च करने के बाद में फर्स्ट में ऑफिशियली साइट आएगी, इसको ओपन करना है। आप ओपन करने के बाद में कुछ इस प्रकार से आपको एक न्यू इंटरफेस देखने को मिलेगा, जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो। अब मान लो जी आपका नीचे वाला स्पीकर है ये वर्क नहीं कर रहा है, तो आपको सीधा फ़ोन करना है और यहाँ से इसको चालू करना है। जैसे दोस्तों ये आपको चालू होता है, इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे ये साउंड करेगा, इसको बजने देना है। और जो भी पानी वगैरह होगा ना आपके स्पीकर्स में, वो गाइस यहाँ से साफ़ हो जाएगा। यदि मान लो आगे वाले स्पीकर्स में गाइस यहाँ पे पानी वाटर वगैरह है, तो आपको गाइस यहाँ पे धूल मिट्टी है, तो आपको यहाँ से इस प्रकार से फ़ोन को नीचे करना है और इस चीज़ को चालू करना है। ठीक है, इतना करने के बाद में अब सिंपली गाइस यहाँ पे आपको एक बार लास्ट में एक काम करना है। आपको अपना ब्रश लेना है जो मंजन करने वाला होता है, और स्पीकर्स को हल्के से गाइस यहाँ पे साफ करना है, जिसके बाद में यहाँ पे साउंड लो की प्रॉब्लम है फिक्स आउट हो जाएगी और आपका अच्छी तरीके से गाइस यहाँ पे पहले जैसा हो जाएगा। ओके, सो दैट उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो। लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं न्यू वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।